ये हम तो जी बर्फ़ में आ गए हैं। मैंने वहाँ रुक के पीछे इस पहाड़ जो पीछे खूबसूरत मंज़र था वहाँ रुक के मैंने अपने ग्लव्स चेंज किए हैं। वाकई ये पता नहीं ये स्लिपरी है या अभी तक है ठीक है, लेकिन बर्फ़ जो है अगर आगे ऐसी है सो वी कैन नॉट मेक इट आवर डेस्टिनेशन टुडे। Assalamualaikum. Good morning from Arica, the beautiful town here on the coast of Pacific Ocean between Chile and Peru. यहाँ से मेरा जाने का दिल बिल्कुल भी नहीं कर रहा, लेकिन we have to continue and welcome back. इस टाइम सुबह के जनाब बज रहे हैं तकरीबन 7:45 हो रहे हैं और मैंने तारिक भाई को तकलीफ़ दी है ये सुबह उठ के हमारे यहाँ पे नाश्ता बनाने के लिए। आज का हमारा प्लान ये है कि मैं नाश्ता करके उसके बाद हम यहाँ से जो है ना आज हमारा थोड़ा सफ़र ट्रिकी होने वाला है इन द सेंस कि आज हमारे पास आज 2 बॉर्डर क्रॉसिंग होगी। पहली बॉर्डर क्रॉसिंग हमारी जो है वो होगी बिटवीन चिले एंड पेरू, जो कि तकरीबन यहाँ से कोई 20-25 किलोमीटर का फासला है पेरू के बॉर्डर के लिए। और उसके बाद फिर पेरू के बॉर्डर से हम जो है ना एंडीज़ के पहाड़ों में अंदर घुस जाएंगे और हम इंशाल्लाह फिर पहुँचेंगे शाम को कहीं ना कहीं बोलीविया के बॉर्डर पे। और उसके बाद वहाँ पे आगे जो है वो एक आनिया लेक, द मोस्ट ब्यूटीफुल लेक इन लैटिन अमेरिका, highest lake in Latin America and very historic and very rich in culture and history, the Lake Titicaca। हम वहाँ पहुँचेंगे, लेकिन क्योंकि यहाँ से जो हमारी हाइट का डिफरेंस है, यहाँ पे इस टाइम मैं अभी 16 मीटर हाइट पे हूँ फ्रॉम सी लेवल, और जो हमारा लेक तितिकाका जहाँ पे मैंने पहुँचना है वो है 4790 मीटर, ऑलमोस्ट 4800 मीटर। तो ये 4000 मीटर से भी ज़्यादा ऑलमोस्ट 5000 मीटर की जो है ना हमारी अल्टीट्यूड आज होगी। तो हो सकता है कि हमें रास्ते में कहीं सांस का प्रॉब्लम हो, हेडेक हो या कुछ और प्रॉब्लम हो सकता है कि रास्ते में बारिश हो, आई हैव नो आइडिया। तो उसके लिए मुझे आपकी जो है ना विश की ज़रूरत है, आपकी दुआओं की ज़रूरत है कि हमारा सफ़र आज अच्छा गुजरे। जहाँ पर मुझे कोई प्रॉब्लम आया ज़्यादा सांस का, हेडेक का, तो शायद फिर वहीं पर रात को रुक जाऊँ, और अगर नहीं तो फिर इंशाल्लाह जो हमारी आज की डेस्टिनेशन है जिसका नाम है कोपाकाबाना, जो कि बोलीविया के एक टाउन है लेक तितिकाका के ऊपर, तो वहाँ हम पहुँचेंगे। नाश्ते में जो है हमारे पास तारिक भाई ने जनाब हमारे ये अंडे बनाए हैं फ्राइड, साथ में जो है ये गोभी और आलू और पराठे। उन्होंने तकलीफ़ किया मेरे लिए सुबह। आप भी जो है तारिक भाई को जनाब थैंक यू बोल दें मेरी तरफ से, और आप अपनी तरफ से भी उनकी हॉस्पिटैलिटी के लिए। इस टाइम सनराइज़ हो रहा है, बल्कि हो चुका है और 8 बजने वाले हैं। जॉइन मी ऑन मे बी वन ऑफ द मोस्ट एडवेंचरस डेज सो फार इन दिस जर्नी। देखिए मेरा पाँव अभी भी जो है थोड़ा सा सूजा हुआ है, लेकिन इस कूल पैक वगैरह की वजह से इसको मैं अभी जाने से पहले एक दफ़ा इसको और लगा लेता हूँ कूल पैक, ताकि थोड़ा सा कुछ और ये बेहतर हो जाए। और साथ में हम यहाँ पे अपनी चाय भी पीते हैं तारिक भाई के साथ। आज मैंने बैग को आगे कर दिया ताकि मैं ज़रा पीछे टेक लगा सकूं क्योंकि लंबे सफ़र पे थोड़ा सा जो है ना मुश्किल होती है इसको ये करने में। लेंगे इट्स टाइम टू से गुड बाय टू दिस ब्यूटीफुल टाउन ऑफ अरीका, वन ऑफ माय फेवरेट टाउन्स सो फार। जहाँ मैं यहाँ पे आया हूँ लैटिन अमेरिका में। अच्छा टाउन है, छोटा है, पीसफुल है, वेदर भी यहाँ पे अच्छा ही है। कुछ ज़्यादा यहाँ पे गर्मी थोड़ी सी होती है दिन में, लेकिन ये कि वो गर्मी जो है ठीक है। इस टाइम जनाब सुबह के ऑलमोस्ट 9 बज गए हैं, हम फिर भी जो है वो नाश्ता करते और तैयारी शारी करते जो है मेरा ख्याल है मैं 7:30 मैक्सिमम 8 बजे निकल जाऊंगा, लेकिन 1 घंटा फिर भी लग गया हमें। और अभी यहाँ से तकरीबन कोई 15-20 किलोमीटर 30 किलोमीटर के फासले पे यहाँ पे है पेरू का बॉर्डर। तो पहले हमारी पेरू में एंट्री होगी, हम आज सारा दिन इंशाल्लाह जो पेरू में गुजारेंगे, फिर उसके बाद जो है शाम में कहीं जाके हमारी एंट्री होगी बोलीविया में फिर से। अल्लाह पाक आज का सफ़र हमारा जो है वो आसान से गुजार दे, अच्छा गुजार दे। 2 बॉर्डर क्रॉसिंग उनको हमारे लिए आसान कर दे, और हमारी जो कोशिश है कि हम आज वहाँ पहुँच जाएँ कोपाकाबाना तक, तो वहाँ पे हमें बहिफाजत वहाँ पे हमारा सफ़र पूरा करवा। इस तरफ हमारा जो पैसिफिक ओशन है, इस तरफ जो है कि रेत और मिट्टी और पत्थरों के टीले हैं।
बॉर्डर तो ये है, ये मुझे कहाँ से लेकर जा रहा है भाई? आई थिंक हमने वहाँ से जाना था, वहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं आई गेस। लेट्स सी। ओके, शायद अभी आगे भी एक और है। Gracias por su visita, thanks for your visit। चिले कह रहा है जी थैंक्स फॉर योर विजिट। Bienvenido al Perú। यहाँ पे ये लोग वेट कर रहे हैं। ओके, तो ये है बॉर्डर। ओके, यू आर राइट, ये है जी पेरू और चिले का बॉर्डर। वैसे किसी एक ही बिल्डिंग में होगा इनका जो है दोनों का, जो कि यहाँ पे कॉमन है कि एक ही बिल्डिंग में दोनों कंट्रीज़ की जो है ना उनकी इमिग्रेशन और अदवाना कस्टम्स हैं। लेट्स सी। बॉर्डर क्रॉसिंग इज़ ऑलवेज ट्रिकी। और हर वक्त जो है वहाँ पे आपके दिल में धक धक रहती है। आई मीन आपकी जो हार्ट बीट है वो थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। Hola, buenas। Acá, aduana Chile. Aduana, sí. Y PDI. inmigración. Migración allá, PDI. Acá inmigración. PDI, migraciones y aduana chilena, aduana peruana. Ok, gracias। ओ यहाँ पे रश अच्छा खासा लगा हुआ यार। ठहररी। लेट्स सी कि हम कहाँ पार कर पाते हैं इसको। यहाँ पे तो बेशुमार रश है। ओय ओय ओय, वाह, बहुत ही लंबी लाइन थी, बहुत ही लंबी लाइन। तकरीबन 2 घंटे मुझे यहाँ पे हो गए हुए हैं। Hola, buenas। Gracias। Ok, una। Hola, señora। Su equipaje tiene que descargar su equipaje. ¿Cómo? El equipaje tiene que descargarlo. Ah, ok। Necesito ver। Buenos días. ¿Lleva algún producto vegetal? Frutas, verduras. No, no hay, no hay, no hay nada, Granos, no hay nada, mate, hierba. no hay nada। Aquí. No lleva nada. No। लॉन्गेस्ट बॉर्डर क्रॉसिंग, लेकिन लॉन्गेस्ट इन द सेंस ये नहीं कि वो उसमें कोई प्रॉब्लम था, क्योंकि वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा थे। यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा थे क्योंकि आज जो है वीकेंड है, सैटरडे है, तो मेजॉरिटी जो है वो जा रही है चिले से पेरू शॉपिंग के लिए। और जो है गलत दिन चुना है बॉर्डर क्रॉसिंग का, और वो भी सुबह के वक्त के। यहाँ पे बेशुमार किस्म को यहाँ पे रश लगा हुआ है। लेकिन ये अच्छा है कि एक ही बिल्डिंग में जो है ना वहीं पे दोनों हैं, पेरू भी वहीं पे है, चिले भी वहीं पे है। पहले मैंने जो है इमिग्रेशन कराया है चिले का, वो काफ़ी लंबा था क्योंकि वहाँ पे बेशुमार लोग वहाँ खड़े हुए थे। और फिर उसके बाद वो वहाँ से करने का फिर मैं इधर पेरू की इमिग्रेशन में आ गया, वहाँ से इमिग्रेशन हो गई। और उसके बाद जो है फिर मैंने अपना जो है टेम्प्रेरी इंपोर्ट मैंने उसे कैंसिल कराया चिले से। और फिर उसके बाद जो है पेरू में अपना टेम्प्रेरी इंपोर्ट बनवाया। तो पेरू में टेम्प्रेरी इंपोर्ट है, उसने थोड़ा उसके जो है ना टाइम लगाया था वो, क्योंकि मेरा पासपोर्ट ऑस्ट्रिया का है, मोटरसाइकिल मेरा यूएस का है, उसमें थोड़ा से हो रही थी कन्फ्यूजन। लेकिन इन द एंड एवरीथिंग वेंट वेल। अगर यहाँ पे रश ना होता तो फिर मैक्सिमम जो है ना 20-25 मिनट का सारा काम था, आधे घंटे का मैक्सिमम। लेकिन क्योंकि रश था तो हमें तकरीबन जो है दो घंटे से ऊपर यहाँ पे हमें, या 2 घंटे से ऊपर हमें जो है वो यहाँ पे हो गए हुए हैं। एनीवेज, नाउ वी आर इन पेरू। वेलकम टू पेरू। लेकिन अभी सिर्फ हम एक दिन के लिए हैं, और क्योंकि यहाँ पे मेरा जो है टाइम बहुत लग गया है, और हमें जो है ना 6 बजे से पहले बोलीविया के बॉर्डर पे पहुँचना है, क्योंकि बोलीविया का जो बॉर्डर है वो 6 बजे बंद हो जाएगा। इन्होंने हमें नहीं रोका, लेकिन अगर ये बोलीविया होता तो वहाँ पे बॉर्डर के पास बाद एटलीस्ट 3 दफ़ा रोकते हैं वो और आपको डॉक्यूमेंट्स चेक करते हैं। वेल, वी आर ऑलमोस्ट इन तकना नाउ, जो कि फर्स्ट टाउन है पेरू का, बिटवीन चिले एंड पेरू के बॉर्डर पे। पेरू का एक बड़ा टाउन है। लोग अक्सरियत जो वो यहाँ पे आती है, यहाँ पे आके इलेक्ट्रॉनिक्स, कपड़े, खाने पीने यहाँ पे क्योंकि काफ़ी सस्ते हैं, क्योंकि जो पेरू का सोलेस है उसकी वैल्यू जो है एज़ कम्पेयर टू चिलियन पेसोस, उनके मुकाबले में वो अच्छी है।
तो यहाँ पे जो है लोगों को पैसे जो है ज़्यादा उनको बनते हैं और वो जो है यहाँ पे ज़्यादा शॉपिंग कर सकते हैं एज़ कम्पेयर टू चिले। तो आपने देख लिया कि वहाँ पे क्या हालत थी यार सैटरडे की। लेकिन हम अभी यहाँ पे नहीं रुकेंगे, हम जो है यहीं से, क्योंकि हम वैसे भी काफ़ी लेट हो गए हैं। 380 किलोमीटर है हमारा सफ़र ज़्यादा। और वैसे जो ये एरिया जो है, ये इस तरह ये जो है ताकना, यहाँ पर भी जो है ये भी टैक्स फ्री जोन है। जो अरीका है वो भी टैक्स फ्री है। और उससे पहले हम यहाँ पे गए थे इकीके में, वो भी टैक्स फ्री है। इसीलिए जो है इनकी इम्पोर्टेंस है इन एरियाज़ की, ताकना की, अरीका की, इकीका की, कि ये जो है टैक्स फ्री जोन है। तो यहाँ पे जो है ना ट्रेड ज़्यादा होती है। और यहाँ से फिर आगे जो है सामान, चाहे वो चाइनीज़ सामान है या फिर गाड़ियाँ हैं या फिर कपड़े हैं, जो भी है, वो यहाँ से फिर आगे जो है वो ट्रांसपोर्ट होता है टू बोलीविया, टू पैराग्वाय। वो बिग मार्केट है इनके लिए, क्योंकि बोलीविया के भी कोई पोर्ट नहीं है, पैराग्वाय के भी कोई पोर्ट नहीं है। बिenvenidos a Tacna, वेलकम टू तकना। होपफुली कि हमारी तकरीबन जो है घंटे डेढ़ में हमारे जो है लैंडस्केप वो चेंज हो जाएगा। हम थोड़ी सी हाइट की तरफ चले जाएंगे। अभी जो है ऑलमोस्ट सेम ही लैंडस्केप है जो कि हम वहाँ पे देख के आ रहे हैं। अरीका में हमारे आसपास जो है वो छोटे छोटे पहाड़ हैं, गर्म रेत के और मट्टी के और इसके पत्थरों के। मैंने यहाँ पे ये बाइक की शॉप देखी है, तो मैंने कहा चलो यहाँ से जो है मैं एक तो ये सोट वाली जो है ना, सोट इंश्योरेंस, ये सिटी तो जनाब अच्छा खासा बड़ा सिटी है और काफ़ी यहाँ पे हसल पसल है। अरीका से काफ़ी बड़ा सिटी है ये। और यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे ट्रैफिक इतनी है, यहाँ पे जो है लोग इतने यहाँ पे हैं और काम यहाँ पे बहुत हो रहा है। इस तरफ ये वाली मार्केट, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक, आई थिंक गाड़ी के इलेक्ट्रॉनिक, और आगे सारा यहाँ पे रश ही रश लगा, क्योंकि आज सैटरडे है। रॉन्ग डे टू कम टू तकना। मेरे पास इसकी एक इंश्योरेंस है पड़ी इस रीजन के लिए, लेकिन ये सुना था कि पेरू के लिए आपको साथ में एक और जो है इंश्योरेंस वो भी चाहिए होती है, जिसे कहते हैं सोट या सोट। तो वहाँ से मैंने पूछा, तो उसने फिर सामने जो है ना वहीं पे खड़ा होता है एक पुलिस वाला, उसने उससे पूछा, उसने जो है पुलिस वाले ने कहा कि अगर उसके पास इंश्योरेंस है पड़ी दूसरी इंटरनेशनल, इससे कहते हैं मर्कोसूर, तो फिर जो है यहाँ की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने फिर वो नहीं ली। वहाँ सिर्फ जो है चेन साफ़ करवा लिया और चेन को दोबारा ल्यूब कर लिया। आई थिंक लास्ट टाइम है इस सफ़र में। यहाँ पे आप ये रिक्शे चेक करें जी, यहाँ के टुक टुक, यहाँ पे भी टुक टुक हैं। और ऊपर जो है घर छोटे छोटे से पहाड़ी के ऊपर दूर से काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। यहाँ से अब देखो जी पूरा सिटी जो है तकना का वो यहाँ से में नज़र आ रहा है। वाह ब्यूटीफुल ना। और हमारी पहाड़ की ऊंचाई शुरू हो गई। quiero comprar solo. ¿Quiere comprar bidón? Sí, Uy, no vendemos. no vendemos acá. Nosotros no. ओके ओके, नो प्रॉब्लम, ग्रासियस। इसमें नहीं लेता मैं, क्योंकि ये जो है ये लीक कर रहा है। इसमें ले लेता हूँ मैं, इसको फुल करवा लेता हूँ। ये भी तकरीबन कोई 3 लीटर का ये है, क्योंकि अगले फिर 300 किलोमीटर कोई पेट्रोल पंप नहीं है। तो चलो फिर हम इससे गुजारा कर लेंगे अगर ज़रूरत पड़े। वैसे तो हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी क्योंकि ये जो है ये लीक कर रहा है मुझे, तो इसके मैं ट्रस्ट नहीं कर पा रहा अब। और ये डेजर्ट फॉक्स हालांकि बहुत अच्छा है ये, लेकिन आई डोंट नो व्हाई इट इज़ लीकिंग। तकरीबन 75 किलोमीटर्स करके आए हैं और यहाँ मैं देख रहा हूँ कोई चीज़ खाने के लिए मुझे यहाँ से मिल जाए, क्योंकि मुझे लगी हुई इस टाइम भूख। और रास्ते में जो है कुछ भी नहीं आने वाला। हम तकरीबन जो है कोई इस टाइम 2700 मीटर्स की हाइट पे हैं और एक छोटा सा ये वाला गांव आया है। तो मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ अगर मुझे कुछ मिलता है खाने के लिए तो मैं कुछ यहाँ पे खा लूँ, लेकिन उसके आसार नज़र नहीं आ रहा मुझे। पीछे एक दुकान थी, आई थिंक मैं उस दुकान पे फिर आगे शायद यहाँ पे देखता हूँ। पानी तो मेरे पास है, मुझे प्यास भी लग रही है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ से कुछ खा भी लूँ अगर, तो वो बेहतर रहेगा, क्योंकि नीचे कुछ नज़र नहीं आ रहा मुझे। जो कुछ भी है इधर ही है। ओके लेट्स गो बैक। पीछे मुझे एक दुकान नज़र आई है, उस दुकान पे चलते हैं।
Eso no es Pueblo Grande. Este es el pueblo chiquito, No, no, pero más grande. más grande. Ok, gracias. Ahí encuentras de todo. Hasta luego, chao. कह रहे हैं कि जो है ना 15 किलोमीटर 15 मिनट के फासले पे है एक और टाउन जो थोड़ा सा इससे जो है बड़ा है, वहाँ पे खाने के लिए कुछ मिल जाएगा। चलो 15 मिनट तो हम गुजारा कर लेंगे। हमारा लैंडस्केप देख लीजिए कैसे एकदम से चेंज हो गया है। खूबसूरत पहाड़, ग्रीनरी, बादल जो कि मुझे कंसर्न कर रहे हैं इस टाइम, क्योंकि वहाँ पे ऊपर जो है बारिश के आसार बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन हम जो फ्लैट एरिया में थे सुबह, और अब यहाँ मुझे ठंड लग रही है। मे बी जहाँ पे हम रुकेंगे खाना खाने के लिए, तो वहाँ फिर मैं अपने थोड़े से गर्म चीज़ें पहन लूँगा। जी हम इस टाइम गुजर रहे हैं गांव में से, इसका नाम है ताराता, क्योंकि एंडीज़ में तकरीबन 2700 मीटर की हाइट पे पहला बड़ा गांव एक आया। वाह, दिस इज़ ब्यूटीफुल। ये उनका जो है ना प्लाजा है, आई थिंक स्क्वायर। वाह, नाइस स्मॉल टाउन, आई लाइक इट, आई लाइक इट। और हमें अगर अब यहाँ पे खाने के लिए मिल जाए, आई विल इवन लाइक इट मोर। कोमिदास अल पासो। तो ये लिया है हमारे पास जो है ना मेन्यू में। यहाँ पे मेन्यू मिलता है मेरे ख्याल में। मेन्यू यहाँ मिल रहा है 15 सोलेस का, जो तकरीबन बनते हैं 3 से 4 यूरो आई थिंक। उसमें हमारे पास पहले एक ये सूप आया है, फ़िश सूप है ये। इसमें पोटैटोज मुझे नज़र आ रहे हैं, थोड़ा सा इसमें जो है सब्जियां हैं, साथ में ये कोई सॉस वगैरह है। उसके बाद मैंने जो मंगवाया वो है फ़िश की जो है फ्राइड फ़िश, जो उनके पास यहाँ मिलती थी। और साथ में जो है पपाया का जूस। वी आर इन पेरू एंड वी हैव टू ड्रिंक ऑल दोज जूसेस, ऑल द फ्रूट्स। वो देखें सामने जो है ना, ये वाले सामने पपाया, पाइनएप्पल, प्लाताना, पता नहीं क्या है, नारंगा, ऑरेंज, मैंगो, सारा कुछ। दिस इज व्हाट आई लाइक इन पेरू। यहाँ पे जो है ना फ्रूट्स यहाँ पे सब कुछ मिलते हैं। लेट मी ट्राई दिस सूप। इट्स गुड। हाँ, ग्रासियस। ये आ गई हमारी फ़िश विद राइस, और साथ में है इसमें कुछ सैलड, अनियन है, साथ में पोटैटो पड़ा हुआ एक। लेट मी ट्राई दिस एज वेल। फ़िश चेक करें आप। बहुत मज़े की फ़िश है यार ये, पता नहीं कौन सी है, लेकिन बहुत ही मज़े की है। फ्राई की हुई है, अमेजिंग। अगर आप देखें यहाँ पे इस चर्च के पीछे और इस तरफ बादल कितने गहरे हो गए हुए हैं, तो आई थिंक ऊपर जो है ना वहाँ पे बारिश के आसार, पूरा फुल प्रोग्राम बारिश का। तो इसलिए मैं साथ साथ यहाँ पे अपना जो है रेन गेयर वो भी पहन लेता हूँ, और एक कैमरा में उतार कर रख लेता हूँ। अगर आगे बारिश ख़त्म हो गई तो फिर आपको दिखाऊंगा आगे बाद में, क्योंकि ये बट इट्स गोना बी अ लॉन्ग एंड टफ डे। बिल्कुल ही पतले से ये रोड है ऊपर। वहाँ से ताराता जहाँ पे हमने खाना खाया, उसके बाद से जो है हम इस छोटी सी तंग गली में आ गए हुए हैं, जहाँ से व्यूज़ तो बेशुमार शानदार आ रहे हैं। छोटे छोटे नाले बह रहे हैं, हल्की हल्की आबशारें आ रही हैं, और हम मुस्तकिल जो है ऊंचाई की तरफ जा रहे हैं। और उस पर सोने पे सुहागा ये कि मेरा पेट जो
मेरा पेट जो है उसने इसी दिन इसी जगह पे आके ख़राब होना था। पेट में जो है मेरे इस टाइम दर्द हो रहा है। आई हैव नो आइडिया वाई। खाना तो हम फिर भी ठीक खाते रहे हैं कल परसों। और यहाँ पे सारी जो है बिल्कुल ही जिग-जैग रोड, यू टर्न। और अभी मैंने आपको पीछे ड्रोन शॉट से भी दिखाई है रोड कि जो है हमारे यहाँ पे रोड की क्या सूरत हाल है। लुक एट दिस, ब्यूटीफुल। और अब यहाँ पे जो ये वाले पौधे हैं ना, ये एक नया पौधा है जो ये यहाँ पे खड़े। यहाँ का फ्लोरा एंड फौना यहाँ का टोटली डिफरेंट हो गया हुआ है। हमारे दोस्त आ गए यहाँ पे, जामास या लामास। लुक एट दिस, ये तो दोनों तरफ खड़े हुए हैं भाई। लुक एट दिस, हेलो। बहुत ही खूबसूरत जानवर है यार ये। जी हमें आगे तो बर्फ नजर आ रही है। क्या आपको भी नजर आ रही है बर्फ? आगे तो बर्फ पड़ी हुई है। लगता है कि हमें जो है आज रास्ते में ही कहीं सोना पड़ेगा। ठंड अब अच्छी खासी हो गई है। अब मेरी टांगों के मसल्स में जो है मेरे वहाँ पे क्रैम्प्स पड़ रहे हैं। या तो ये हाइट की वजह से है या फिर ठंड की वजह से। हालांकि मुझे टांगों पे इतनी खास भी ठंड जो है वो नहीं लग रही। ऊपर मैंने जो है वो पहन ली हुई है, पर हाथों में ठंड लग रही है। लेकिन मैं अभी जो है अपने हीटेड ग्लव्स में अभी नहीं निकालना चाह रहा। मैं चाह रहा हूँ कि थोड़े से और ऊंचाई पे पहुँच जाएँ ताकि उनकी जो है बैटरी वो तरह थोड़ी सी ज़्यादा चल जाए। एटलीस्ट 100 किलोमीटर दिखा रहा है कि 100 किलोमीटर के बाद जो है कुछ जगह आएगी जहाँ पे हम खाना खा सकते हैं। इसका मतलब है कि शायद तो थोड़ा सा बड़ी जगह हो, बड़ा टाउन हो, और वहाँ पे शायद हम रात गुजारने का बंदोबस्त कर सकें। अभी बज रहे हैं 3:15 दोपहर के। ये हम तो जी बर्फ़ में आ गए हैं। मैंने वहाँ रुक के पीछे इस पहाड़ जो पीछे खूबसूरत मंज़र था वहाँ रुक के मैंने अपने ग्लव्स चेंज किए और मेरे पेट में गड़बड़ हो रही थी। फिर वहाँ मैंने डंप किया। मैं सोच रहा था कि भी डंप करने की भी जो है ना क्या बेहतरीन जगह मिली है। वाकई ये पता नहीं ये स्लिपरी है या अभी तक है ठीक है, लेकिन बर्फ़ जो है अगर आगे ऐसी है सो वी कैन नॉट मेक इट आवर डेस्टिनेशन टुडे। और हमारी अगली जो यहाँ पर होप है कि जहाँ पे हमें जो है ना रात रहने की जगह बनेगी वो है तकरीबन कोई 80 किलोमीटर स्टिल। और अब आई थिंक हाइट की वजह से, अल्टीट्यूड की वजह से बाइक भी जो है जब मैं स्लो होता हूँ तो फिर बाइक वहाँ बंद हो जाता है। इसके वाल्व का शायद कोई प्रॉब्लम होगा, नो आइडिया। इसका ऑयल चेक किया है मैंने, ऑयल तो खैर इसका जो है वो ठीक था, फिर भी मैंने थोड़ा सा इसमें जो है ना और ऑयल डाल दिया ताकि अगर ये थोड़ा सा कम हुआ क्योंकि यहाँ से गैस किट से लीक हो रहा है ना, ताकि वो जो है चलो पूरा हो जाएगा और हम अपना सफ़र आगे जारी रखें। हम इस तरफ जा रहे हैं आगे और इस तरफ आगे जो है बारिश हो रही है। तो मैं अभी अपना जो है वो ड्रेस पहनता हूँ बारिश का जो है। और ये कोई छोटा सा एक है गांव, यहाँ पता करता हूँ कि अगर यहाँ पे कोई जगह मिलती है मुझे रहने की तो फिर मैं रात यहाँ पर रह लेता हूँ। अगर नहीं तो फिर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है आगे कंटिन्यू करने के। लेकिन मैं अपना कैमरा भी उतारता हूँ क्योंकि आगे बारिश हो रही है। तो जब भी हम यहाँ पे जो है इनको मैंने अपना इंटरनेट दिया। ये यूरागुए से आए हुए हैं, इनको मैंने अपना इंटरनेट दिया
ताकि वो अपना Muchas मैप वगैरह gracias por el internet. no hay problema. इनको इंटरनेट दिया ताकि ये अपना मैप वगैरह ढूंढ सकें। आगे ये कह रहे हैं कि अच्छी खासी बारिश है इस जगह पे। Acá no hay nada para dormir. No, Acá no hay nada. no, no hay nada para dormir acá. Hay que ir a Puno. Sí, sí, sí. जी हम यहाँ पहुँच गए हैं जहाँ पे एक हॉस्टल मिल सकता है हमें, लेकिन इस तरह भी आप देख रहे हैं कि मौसम साफ़ हो गया और बादल वगैरह जो हैं वो भी थोड़े से छट गए हैं। और तो वैसे तो जो है बॉर्डर बंद होगा अभी बोलीविया का, लेकिन ये कि मैं कह रहा हूँ कि तकरीबन 90 किलोमीटर जो है ना वो बॉर्डर तक है, तो हम एटलीस्ट वो 90 किलोमीटर अभी कर लें और फिर इंशाल्लाह जो है ना हम कल सुबह बॉर्डर क्रॉस करें और फिर अपना जो प्लान हमारा आज का था वहाँ तक हम पहुँचें और फिर आगे हम कंटिन्यू करें। मौसम बहुत खूबसूरत हो गया, लेकिन पीछे जहाँ पे पीछे मैं आ रहा था वहाँ पे बर्फ़ भी थी, बारिश भी थी, स्लिपरी भी हो रहा था, तो वहाँ पे जो है बहुत ही प्रॉब्लम जो है वहाँ पे हमें हुआ था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि हम जो है बगैर किसी प्रॉब्लम के यहाँ तक पहुँच गए हैं। Por acá y ओके ठीक सी। तो आई थिंक यहाँ पे इसको बाइक्स अलाउड नहीं है क्या? हालांकि मैं वहाँ से साइड से निकल जाता था, लेकिन कहता भाई नहीं तू यहाँ से जा। आई हैव नो आइडिया कि भाई तू ऐसा क्यों कर रहा है। यहाँ से फिर ऊपर रोड पे आ जाए। ओके 24 किलोमीटर हम चलाएंगे ज़रा अंधेरे में। ओके लें जी हम बॉर्डर टाउन में पहुंच गए हैं। देसा ग्वादेरो आई थिंक इसका नाम है। तो यहाँ मैंने एक हॉस्टल इसका एड्रेस डाला था उस टाइम, वहाँ पे चल के तरह देखते हैं कि अगर हमें कुछ हॉस्टल मिलता है, यहाँ पे जगह मिलती है तो रात के रहने के लिए। और इसके पास जो है यहीं पे इधर ही जो है ये बॉर्डर है, तो सुबह यहाँ से हम जा रहे हैं इंशाल्लाह जल्दी फिर हमारा बॉर्डर क्रॉसिंग कर लेंगे और वहाँ पे आस पास चीज़ें एक्सप्लोर करनी है। बोलीविया में लेक तितिकाका के ऊपर ऑलमोस्ट ऑन लेक तितिकाका तकरीबन कोई 40 किलोमीटर और है आई थिंक। लेकिन पहले आज के लिए कोई जगह देखें सोने की। इस टाइम रात के 7 बज गए हैं और अंदाज़ा करें कि जब हम वहाँ पे थे अरीका में, वहाँ पे सनसेट जो है वो 9 बजे के लगभग हो रहा था और यहाँ पे 6:30 बजे के लगभग जो है वो सनसेट हो गया। यहाँ पे जी टोटली जो है नया कल्चर दिखने में आ रहा है। यहाँ पे तो ठंड बहुत है और ऊपर जो है लोग यहाँ पे जो है ना बाहर बैठ के ऐसे खाने वगैरह जो है खा रहे हैं। और यहाँ पे एक अच्छा हॉस्टल ढूंढना बहुत मुश्किल है। जैसा भी है अब यहाँ पे इसको ले लेते हैं। लेकिन जी बड़ी मुश्किल से यहाँ पे जो है हॉस्टल का बंदोबस्त हुआ है। वेरी नाइस। और मसला प्रॉब्लम यह है कि हम क्योंकि आज एंटर हुए हैं और हमारी जो कोशिश थी यही थी कि हम आज जो है ना बॉर्डर क्रॉस कर जाएंगे बोलीविया का। तो मेरे पास बोलीवियन करेंसी मेरे पास है पड़ी, लेकिन जो यहाँ की मेरे पास करेंसी जो है सोलेस वो मेरे पास नहीं है। तो अब यहाँ पे जो है प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे सारा कुछ चल रहा है कैश, और एटीएम से जो है वो यहाँ पे काम नहीं कर रहा, कार्ड वगैरह से यहाँ पे काम नहीं कर रहा। आया का उनका खैरो no hay. Puede ser abajo. Abajo es un cajero acá. Gracias. तो अब मैं यहाँ की तरफ देखता हूँ कि हमारा वो जो है एटीएम अगर यहाँ पे है कोई आसपास, ताकि वहाँ से कुछ कैश निकाल सके, वरना यहाँ पे सारा कुछ चल रहा है कैश पे और हमारे पास कैश जो है वो नहीं है। 620 bolivianos. No bolivianos, pesos chilianos. ¿Chileno? Sí, ¿Tienes chileno? también. No te entiendo. ¿Qué es lo que...? Okay, so
Yo tengo pesos Ya. y quiero cambiar en soles. ¿Peso chileno tienes o peso boliviano? No, peso chiliano. Chileno. Sí. Ah, ya. 35 soles, 10.000 pesos. 200 soles quieres, ¿no? 35, Sí. 10,000. हमारे कैश का मसाल हो गया जी। मेरे पास जो चिले के पेसोस थे वो मैंने यहाँ से उसको जो है ना सोलेस में उनको मैंने कन्वर्ट करवा लिया है। नाउ लेट्स गो एंड चेक कि अगर हमें कुछ खाने में कुछ मिलता है तो। ये जो है ना जी हमारा इस टाइम यहाँ पे हो रहा है डिनर डिनर टाइप यहाँ पे। और इस तरह की जो है ना हम दोस्तों में बैठे हुए हैं। थोड़े से जो है ना मुझे अभी क्योंकि ये एक नई जगह है और टोटली बहुत बहुत दूर की जगह है तो यहाँ पर तो मुझे तो उनको जो है ना उनका एक्सेंट वगैरह समझने में तो मुझे थोड़ी मुश्किल हो रही है। लेकिन खाने में यहाँ पे इस तरह हमारे पास होता है ना हलवा पूरी, इस तरह मेरे सामने आती है हलवा पूरी वगैरह। तो हलवा पूरी के साथ यहाँ पे जो है ना खा रहे हैं ये विद हॉट चॉकलेट और विद कॉफ़ी। हमने कुछ मंगवाया तो है अभी विद कॉफ़ी विद हॉट चॉकलेट। Una, por favor, ese, Dos tú, colores. 2 colores, sí, y Empanada. 2, sí, panada। वो कोई नई चीज़ ट्राई करते हैं जी आज हम। वहाँ पे जो है हमारे पास आई थिंक एक जो है वो कोई ड्रिंक है इसका कॉर्न का और एक है चुकंदर का ड्रिंक। ¿Cuál es ese nombre? Api, api। Yeah जी api, and this is hot. Let me try. Not bad actually, api. Not bad. It's good. ये आ गया हमारा एम्पनादा पूरी है ये, और ये है भी गरम गरम। ओह देखिए इसमें से कैसे निकल लिया भाप। इसके अंदर जो है इसके अंदर आई थिंक इसके अंदर थोड़ा सा वो पड़ा हुआ चीज़ है। या इसके अंदर चीज़ है। तो एम्पनादा विद चीज़ एंड काफ़ी ऐसे मैंने पहले कभी नहीं खाया, लेकिन ये समथिंग न्यू एंड समथिंग डिफरेंट। Cinco. 5 soles. 5 soles? ¿Cuál es ese? 5, sí, sí. Así es. Gracias। जो हमने ये पिया है ना जी, ये आपी और साथ में जो है 2 एम्पनादास, उनके हमें पड़े हैं 5 सोलेस, मतलब तकरीबन 2 यूरो से कम है शायद। यहाँ पे जो है ना सांस फूलना बहुत ही आसान बात है। अब इस तरफ मैं 5-7 सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर आया हूँ और सांस जो है यहाँ पे बहुत फूल रहा है। हम इस टाइम तकरीबन 4,800 मीटर्स की हाइट पे हैं और यहाँ थोड़ी सी सांस की जो है मुझसे थोड़ी सी मुश्किल हो रही है। हमारा आज का दिन हमारा जो है थोड़ा सा लंबा गुजरा था, क्योंकि वहाँ पे जो है ना बॉर्डर पे वहाँ पे तकलीफ़ हुई ज़्यादा वहाँ पे रश की वजह से। उसके बाद रास्ते में बारिश और रास्ते में फिर सारी जो रोड थी वो भी बहुत आहिस्ता वहाँ से हमें आना पड़ा हुआ है। तो हम आज अपनी उस जगह पर नहीं पहुँच सके। अलबत्ता जो हमारा दिन है वो काफ़ी अच्छा गुजरा है, क्योंकि हमारे रास्ते में सीनरियाँ जो आई थी वो बहुत अच्छी सीनरियाँ थी। काफ़ी मुश्किल से बारिश में और बर्फ़ में चला के हम यहाँ पहुँचे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र अच्छा गुजरा है हमारा। यहाँ पे आके हमें खाना भी जो है वो हमने अभी खा लिया हुआ है। ये वाला कमरा भी हमें जहाँ पे जो मिल गया हुआ है, एक बेसिक सा कमरा। इस कमरे का मैं दे रहा हूँ 35 सोलेस, तकरीबन 10 यूरो के लगभग। सो नॉट बैड। उम्मीद है कि आपको आज का दिन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है, एज ऑलवेज प्लीज़ गिव इट लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर एंड ऑल्सो सपोर्ट मी by joining the channel or some other means like PayPal or buy me a coffee. Maybe you can buy me a pizza. Like one piece of pizza is I think 5 euros. तो उसके साथ मुझे जो है ना सपोर्ट मिलेगी, ताकि मैं इस तरह के ट्रैवल करता रहूं और आपको दिखाता रहूं और अपना सफ़र मैं अलास्का तक पूरा कर सकूं। मेरा सांस अभी तक जो है फूला हुआ है। मैं इंशाल्लाह मिलता हूं फिर आपसे कल सुबह यहीं से, और फिर कल सुबह बताऊं कि हमारा फिर प्लान क्या है, आया हमने अपना प्लान चेंज किया है या फिर उसी के प्लान को हम आगे लेके चल रहे हैं। अनटिल देन अपना ख्याल रखिए एंड अस्सलाम वालेकुम।